ये है पानी पर चलने वाली मोटरसाइकिल। मजाक नहीं कर रहा हूँ, सच में पानी पर ही चलती है। नाम है इसका वेलोसिपीड और इसकी खोज 1867 में सिल्वेस्टर एच होपर ने की थी। इसके अंदर लगे हुए बॉयलर में कोयले की मदद से पानी को उबाला जाता है और फिर ये स्टीम पिस्टन को धक्का देकर इसके पहियों को घुमाती है। मात्र 70 से 80 किलो की ये मोटरसाइकिल 40 किलोमीटर की रफ्तार तक पहुँच सकती है। इसे बनाना कोई मुश्किल काम नहीं है, बस सही कल पुर्जों की जानकारी होनी चाहिए। पर ये जानकारी देगा कौन? हाँ, बात तो सही है, क्योंकि इंजीनियरिंग कॉलेज में तो चीजें बताई जाती हैं, सिखाई थोड़ी जाती हैं। बराबर वजन के लकड़ी और कोयले में से ज्यादा ऊर्जा उत्पादन कौन करेगा?